गांजे से लेके सर वाइट तक ले लो, आइस भी मिल जाती है, आइस एक वो भी मिल जाती है। अपने बच्चे की भी किसको याद नहीं आती, चौबीस घंटे याद तो आती है, अपने बच्चे के भी पालते भी है, पड़ोसते भी है, अभी करते अपने बच्चे के लिए। फिल्म में दिखा रहे हैं वो स्निफ कर रहा है, अल्कोहल ले रहा है, तो उनको स्टाइल लगता है। हिंदी में बोलो कैसे टीका पड़ा उतर उड़ के ऊपर, जब नहीं मिलता उठा के दो दा के लगा लिया, बस ऐसे बीमारी फैल जाती है। ਕਿਵੇਂ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਘਰ ਦਾ ਸਮਾਨ ਵੇਚਦੇ ਹਾਂ ਚੋਰੀਆਂ ਚੱਕ ਕੇ, ਜਾਂ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਜਿਵੇਂ ਪਰਸ ਖੋਲੇ, ਲੇਡੀ ਦੇ ਚੈਨੀਆਂ ਪੱਟ ਲੀਆਂ, ਬਾਈਕ ਚੋਰੀ ਕਰ ਲਿਆ। ਅਬ ਤੋ ਸਰ ਦੋਨੋਂ 50-50 ਮੰਨ ਲਓ, ਦੋਨੋਂ ਲੜਕੇ ਵੀ ਉਤਨੇ ਆ, ਲੜਕੀਆਂ ਵੀ ਉਤਨੀਆਂ। ਸਰਕਾਰ ਬਦਲਤੀ ਹੈ, ਵੇਚਣੇ ਵਾਲੇ ਬਦਲਤੇ ਹੈ, ਨਸ਼ਾ ਨਹੀਂ ਕੰਮ ਹੋਤਾ। The figures of the National Crime Records Bureau says that Punjab tops the list of crimes under the Narcotics, Drugs and Psychotropic Substances Act with a share of 32.8%. The popular music industry of the region openly flaunts the so-called gun and drugs culture. Many politicians come to power with the assurances of eliminating the vice from the society. However, the most affected are the families and young population of the state. The addiction of drugs lead many young people towards several heinous crimes. Many of them remain stuck and only a lucky few could escape. Today, the Mojo Stories team is here in Bathinda, which is a major commercial hub of the state. It also has a significant young population. The streets of Bathinda are filled with several coaching institutions and de-addiction centers. Here, we'll try to find out the reasons, the effects, and the solutions to the menace that is destroying many families and depriving young population of a decent, respectful life. A city with a metro area population of 3,87,000. A British official mentioned Bathinda as Tabar-e-Hind, which means gateway to India. The youth of this city are now prey to a lifeless but life-consuming menace, drugs. As darkness takes over the city, venom lurks in the open. Our sources in the city took us to a place just behind a residential colony. दवाई चाहिए ऑपरेशन होना हो, बट ये चट्टा हर जगह अवेलेबल मिलेगा आपको। कितना है? 500 बस, ठीक है, थैंक यू। व्हाट यू जस्ट सॉ इज अ पेडलर सेलिंग ड्रग्स। वंस द ड्रग्स इज बॉट, रैम्बो टेस्ट्स द क्वालिटी ऑफ द सब्सटेंस। ही इवन अग्रीड to take us to the place where he is going to consume it. ध्यान से भाई, ये अंदर है सब, बाकी सारा कुछ ये लाइट तो देख सकते हो, ये फोर्ज बड़ा अंदर देख, पूरा लाइट दे दो सर। वो इंजेक्शन भी लगाता था इसका, मैं पहले इंजेक्शन लगाता था सर, फिर मैं पन्नी में लगाने लग गया सर। बार कोई सर आया, जैसे मेरा फ्रेंड भी हो सकता है, कोई और भी हो सकता है। डर लग रहा है आपको? डर लग रहा है, पर लाइन लगाने में कॉन्फिडेंस आ गया कि पुलिस वाले उठा के लेके तो भी कोई चक्कर नहीं। रोज का 1500 खर्चा सर, चोरी की है 3-4 बार। ये देखो सर मेल्ट हो रहा है, इससे पता लगता है ना, ये जैसे अब ये बबल छोड़ रहा है, जो चीज सर ये बबल छोड़ रही है ना, इससे पता लगता है ये बॉर्डर का सामान है। नशे में सर बठिंडे में कोई भी चीज ले लो, गांजे से लेके सर वाइट तक ले लो, आइस भी मिल जाती है, आइस एक वो भी मिल जाती है।
24 घंटे मिलेगा आपको, किसी भी एरिया में चले जाओ तो वैसे ही किसी भी एरिया में मिल जाएगा। सब डीलिंग चल रही है, बैठे हैं सर यहाँ देख रहे हैं। This is another location where drugs are being sold openly. The same evening, we met a former addict. जिंदगी एक थोड़ी उनके सर्कल में रह जाती है ना, बस सुबह से लेकर शाम तक यही थॉट होता है, वह नशा करना है, इसके बाद नशा थोड़ा कम हो गया, फिर दोबारा फिर करना है ना। पहले जो किया मैंने उसका मुझे बहुत पछतावा है ना, क्योंकि मैंने अपने 4-5 साल मुझे पता ही लगा भी कैसे भी अंधेरे में चले गए ना मेरे, बस उसके बाद अपने सपने ही मर गए, सिर्फ नशा ही रह गया। सोचा था ऐसे ही कोई अफसर बनेंगे, नशा करने के लिए वो अपने माँ बाप को भी पीटते हैं, चोरी भी करते हैं। मैं वो क्रिमिनल ही हूँ, मेरे में 2 केस चल रहे हैं, ठीक है सर, और मैं ये बैठा पढ़ा लिखा भी हूँ, 2 केस भी चल रहे हैं। We went to a village where a lot of young people are dead by contracting HIV. They contracted it while injecting drugs with used syringes. We will meet the family of a deceased. ये मेडिकल था, ऐसा करता था, इसको बना करते थे, दवाई पानी में देते थे, ये माना नहीं, बोलता इसके बिगड़ मेरे को सरता नहीं, मेरे से बहुत प्यार से रहता था, जब भी पाता था मेरे से बहुत दिल से, जब भी पापा को मिलता था, मेरे पापा जैसा कोई है ही नहीं। जे तो भी टेस्ट करवा के लेकर आई मैं, उन्होंने भी बताई भी इसका भी काढ़ा पीलिया भी हैगा, भी इसका चाय भी हैगी, भी एक दूसरे की भी टीके लगाने से भी इसको हुई हैगी। Her son is no longer with her. What remains are his clothes and his children. सारी जगह भी अपने बेटे ने भी लेकर मैं हंडी में पैसे भी जी भी मैंने किसी पर भी 2,000 रुपया चक्या था, भी 3 लाख रुपया वो पैसा जी भी थोड़ा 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 भी करके भी दे रहे हैं, कदे भी 2,000 दे देते हैं, कदे भी 3 दे देते हैं। All she has now is memories of her son. थी है भी अपने बच्चे की भी किसको याद नहीं आती, 24 घंटे याद तो आते अपने बच्चे के भी, पालते भी हैं, पड़ोसते भी हैं, अभी करते अपने बच्चे के लिए। मेरे परिवार के ऊपर तो भी सारे सिरे पड़ गया, भी घर मेरा भी उजड़ गया, भी बेटे मेरे जाने लगे हैं, भी बुआ मेरी छोड़ के भी चली गई है, कि भी क्या है मेरे पास, कुछ भी नहीं है। मेरा छोटा बेटा है एक, वो भी ले चार हैगा जमा, उसके भी एच आई है बता रखी, भी काला पीला उसको भी बता रखा है। जब मैं पूरा बीमार हो गया, बेड पर गिर गया, जब किसी ने कहा करा टेस्ट करा के देख लो, जब पता चला मेरे को टेस्ट कराया था कि अच्छा ही भी आई, कैसे टीका पड़ा उतर उड़ के ऊपर, जब नहीं मिलता उठा के गो दो धा के लगा लिया, बस ऐसे बीमारी फैल जाती है। ट्राई तो करता हूँ, जी तो मेरे भी करता है, ना करूँ मैं तो क्या करें, सिविर उठते सारी जो तोड़ लगती है, लेना पड़ता ही है। चिट्टा तो आम ही है जी बस्ती में पूरा, कई मर्जी से ले लो, जब नहीं देते हैं तो कोई रेड पवाते, कोई क्या करता है, कोई पीट देता है, कोई कैसे, कोई लड़के पीछे लगा देता है। We inquired if the popular rap music of the region affect the mind of young people. He said, ਜਿਵੇਂ ਹੁਣ ਦਿਖਾ ਦਿੰਦੇ ਮੂਵੀ ਵਿੱਚ, ਜਿਵੇਂ ਕੋਈ ਹੁਣ ਬੰਦੂਕ ਲੈ ਕੇ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਕੋਈ ਸਮਾਨ ਦਿੰਦਾ, ਗੋਲੀ ਮਾਰ ਦਿੰਦੇ ਆ, ਜੀ ਸਾਡਾ ਵੀ ਕਰਦਾ ਸੀ ਵੀ ਇਹ ਕੰਮ ਕਰੀਏ। No words could explain the agony of this mother who already lost a son and about to lose another. There are countless mothers and fathers who wait outside hospitals and in the queues of de-addiction centers. This is a government-run de-addiction center in Bhatinda. Har tarah de patient de har umar de sade kol jehde patient hai oh itthe
ਆਉਂਦੇ। ਜਿਹੜੇ ਛੋਟੇ ਬੱਚੇ ਆ ਉਹ ਤਾਂ ਫਿਰ ਕਿਸੇ ਦੇ ਪਿੱਛੇ ਲੱਗ ਕੇ ਜਾਂ ਜਿਹੋ ਜਿਹੀ ਸੁਸਾਇਟੀ 'ਚ ਰਹਿੰਦੇ ਆ ਉਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਲੱਗਦੇ ਆ। ਜਿਹੜੇ ਬਾਕੀ ਨੌਜਵਾਨ ਹੈ ਉਹ ਜ਼ਿਆਦਾ ਕਹਿੰਦੇ ਅਸੀਂ ਬੇਰੁਜ਼ਗਾਰ ਹਾਂ ਜਾਂ ਮਤਲਬ ਜਿਹੜੀ ਇਹ ਜਿਵੇਂ ਚਿੱਟਾ ਜਾਂ ਹੀਰਨ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਨਸ਼ਾ ਹੈ ਉਹ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕਰਦੇ ਆ ਵੀ ਇੱਕ ਬੰਦਾ ਲੈ ਕੇ ਆਉਂਦਾ ਉਹੀ ਅੱਗੇ ਵੇਚਦਾ ਉਹ ਅੱਗੇ ਵੇਚਦਾ ਉਹ ਅੱਗੇ ਵੇਚਦਾ ਉਹ ਚੇਨ ਬਣ ਜਾਂਦੀ ਹੈ। ਇਸ ਕਰਕੇ ਉਹ ਜਿਹੜੇ ਨਵੇਂ ਬੱਚੇ ਉਹ ਛੇਤੀ ਗ੍ਰਿਫਤ 'ਚ ਆ ਜਾਂਦੇ ਉਹਦੀ 'ਚ। ਜੇ ਜਿਹੜੇ ਸਾਰੇ ਪੇਸ਼ੈਂਟ ਨਸ਼ੇ ਦੇ ਪੇਸ਼ੈਂਟ ਹੈ ਡਰੱਗ ਲੈਂਦੇ ਆ ਸਾਰੇ ਹਰ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕੋਈ ਅਲਕੋਹਲ ਦਾ ਹੈ ਕੋਈ ਓਪੀਆਈਡ ਨਸ਼ਾ ਲੈਂਦਾ ਜਿਵੇਂ ਚਿੱਟਾ ਭੁੱਕੀ ਪੋਸਤ ਅਫੀਮ ਵਗੈਰਾ ਅਤੇ ਉਹ ਚਿੱਟੇ ਜਦੋਂ ਉਹ ਹੈਗਾ ਮਹਿੰਗਾ ਨਸ਼ਾ ਹੈ ਘੱਟੋ ਘੱਟ 2 ਜਾਂ 3 ਹਜ਼ਾਰ ਦਾ 1 ਗ੍ਰਾਮ ਹੈ ਅਤੇ ਉਹ ਫਿਰ ਇੰਨਾ ਕਿਸੇ ਕੋਲ ਇੰਨੇ ਕਮਾਈ ਦੇ ਸਾਧਨ ਨਹੀਂ ਵੀ ਉਹ ਆਪਦੀ ਕਮਾਈ ਨਾਲ ਜਾਂ ਕੋਈ ਮਿਹਨਤ ਕਰਕੇ ਨਸ਼ਾ ਯੂਜ ਕਰ ਸਕਦਾ। ਉਹ ਫਿਰ ਜਦੋਂ ਕੋਈ ਨਸ਼ਾ ਨਹੀਂ ਮਿਲਦਾ ਫਿਰ ਕੋਈ ਨਾ ਕੋਈ ਕ੍ਰਾਈਮ ਕਰਦੇ ਹੈ। ਮੂੰਹ ਘੁਮਾ ਲਓ ਮਾੜਾ ਮਾੜਾ ਮੂੰਹ ਸਿੱਧੇ ਕਰ। ਮੈਂ ਸਾਡਾ ਮੈਡੀਟੇਸ਼ਨ ਹਾਲ ਹੈ ਜਹਾਂ ਇੱਥੇ ਜਿਸਦਾ ਵੀ ਦਿਲ ਕਰਦਾ ਬੱਚੇ ਆ ਕੇ ਇੱਥੇ ਮੈਡੀਟੇਸ਼ਨ ਡੀਡਿਕਸ਼ਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਹਿਸਤੀ ਲੈਂਦੇ ਸਾਡੇ ਕੌਂਸਲਰ। ਉਦੋਂ ਫਿਰ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਪੂਰਾ ਸਾਨੂੰ ਦੱਸਦੇ ਆ ਵੀ ਕੀ ਅਸੀਂ ਕ੍ਰਾਈਮ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਨਸ਼ੇ ਲਈ, ਕਿਵੇਂ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਘਰ ਦਾ ਸਮਾਨ ਵੇਚਦੇ ਹਾਂ ਚੋਰੀਆਂ ਚੱਕ ਕੇ ਜਾਂ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਜਿਵੇਂ ਪਰਸ ਖੋਲੇ, ਲੇਡੀ ਦੇ ਚੈਨੀਆਂ ਪੱਟ ਲੀਆਂ, ਬਾਈਕ ਚੋਰੀ ਕਰ ਲਿਆ। ਹਮਾਰੇ ਪਾਸ ਜੋ ਜਿਮਨਾਇਲਸ ਆ ਰਹੇ ਹੈ ਸਭ ਸਾਰੇ ਮੈਕਸਿਮ ਸਿਗਨੇਚਰ ਕੇ ਨਾਮ ਸੇ ਪੰਜਾਬ ਮੇਂ ਫੇਮਸ ਹੈ ਵੋ ਇੱਕ ਬ੍ਰਾਂਡ ਹੈ ਸਿਗਨੇਚਰ ਜਾਂ ਪ੍ਰੀ ਗਾਬਲਿਨ 300 mg ਨਾਮ ਸੇ ਕੈਪਸੂਲ ਹੈ ਉਸ ਨਾ ਉਹ ਕੰਜ਼ਿਊਮ ਜ਼ਿਆਦਾ ਕਰ ਰਹੇ ਹੈ। ਫਿਲਮ ਮੇਂ ਦਿਖਾ ਰਹੇ ਹੈ ਵੋ ਸਨਿਫ ਕਰ ਰਿਹਾ ਹੈ ਅਲਕੋਹਲ ਲੈ ਰਿਹਾ ਤਾਂ ਉਨਕੋ ਸਟਾਈਲ ਲੱਗਤਾ ਹੈ। ਤੋ ਪੰਜਾਬ ਮੇਂ ਮਤਲਬ ਪੋਪ ਸਿੰਗਰ ਕੋ ਲਗਾ ਲਓ ਹਿੰਦੀ ਫਿਲਮ ਮੇਂ ਵੋ ਸਮੋਕ ਕਰ ਰਿਹਾ ਹੈ ਤੋ ਯੂਥ ਕੇ ਦਿਮਾਗ ਮੇਂ ਬ੍ਰੇਨ ਮੇਂ ਅਸਰ ਤਾਂ ਵੋ ਕਰਤਾ ਹੀ ਹੈ ਨਾ। ਐਡਿਕਸ਼ਨ ਮੇਂ ਹਮ ਜੋ ਵੀ ਮੈਡੀਸਨ ਮਤਲਬ ਗੌਰਮੈਂਟ ਕੀ ਤਰਫ ਸੇ ਆਤੀ ਹੈ ਵੋ ਦੇਤੇ ਹੈ ਜੋ ਨਹੀਂ ਹੋਤੀ ਥੋੜ੍ਹੀ ਬਹੁਤ ਹਮ ਬਾਹਰ ਸੇ ਮੰਗਵਾਤੇ ਹੈ ਨਹੀਂ ਤੋ ਮੈਕਸਿਮਮ ਮੈਡੀਸਨ ਹਮ ਅੰਦਰ ਸੇ ਦੇਤੇ ਹੈ ਸਰ। ਉਹ ਡਿਟੋਕਸ ਕੇ ਲਈ ਜੋ ਵੀ ਹੋਤੀ ਹੈ ਐਸ ਪਰ ਪ੍ਰੋਟੋਕੋਲ ਅਲਕੋਹਲ ਕੇ ਲੀਏ ਜਾਂ ਓਪੀਆਇਡ ਕੇ ਲੀਏ ਅਪੋਇਡ ਕੇ ਲੀਏ ਸਰ ਡਿਟੋਕਸੀਫਿਕੇਸ਼ਨ ਹੋਤੀ ਹੈ ਮਤਲਬ ਉਸਕੇ ਲੀਏ ਸਰ ਮਤਲਬ ਟ੍ਰੈਮਾਡੋਲ ਆਤੀ ਹੈ, ਬਿਪ੍ਰੀਨੋਰਫਨ ਹੋਤੀ ਹੈ ਜਾਂ ਕਲੋਨੀਡੀਨ ਹੋਤੀ ਹੈ, ਅਰਕਾਮਿਨ ਵਗੈਰਾ ਹੋਤੀ ਹੈ ਸਰ। ਡੀਡਿਕਸ਼ਨ ਮੇਂ ਹਮਾਰੇ ਯਹਾਂ ਬੇਸੀ ਪੰਜਾਬ ਮੇਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਓਪੀਆਇਡ ਐਂਡ ਅਲਕੋਹਲ ਇਹ ਉਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕੇ ਪੇਸ਼ੈਂਟ ਜ਼ਿਆਦਾ ਆਤੇ ਹੈ। ਜੋ ਮੇਜਰ ਪ੍ਰਪੋਰਸ਼ਨ ਹੈ ਉਸਮੇਂ ਜਦੋਂ ਆਪ ਕਹਿ ਸਕਤੇ ਹੈ 70% ਹਮਾਰੇ ਪਾਸ ਓਪੀਆਇਡ ਆਤਾ ਯਹਾਂ ਪੇ, 20% ਹਮਾਰੇ ਪਾਸ ਯਹਾਂ ਅਲਕੋਹਲ ਹੈ, 10% ਆਪ ਲਗਾ ਲੀਏ ਰੈਸਟ ਕੈਨਾਬੀਸ ਐਂਡ ਅਦਰ ਸਬਸਟਾਂਸਿਸ ਆਤੇ ਹੈ। ਜੋ 70% ਓਪੀਆਇਡਸ ਹੈ ਉਸਮੇ ਮਤਲਬ ਮੇਜਰ ਇੰਟਰਵੀਨਸ ਯੂਜ਼ਰਸ ਹੈ। Every week, every month, there are reports like this. We talked with the MLA of Bhatinda regarding the problem. Here's what he says. ਇਸ ਕਰਕੇ ਜਿਹੜੀਆਂ ਡਰੱਗਸ ਦੇ ਉੱਤੇ ਹੈ ਇਹ ਇਕੱਲੀਆਂ ਸਰਕਾਰਾਂ 'ਤੇ ਛੱਡ ਕੇ ਕੰਮ ਨਹੀਂ ਚੱਲਣਾ, ਇਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਮਾਜ ਨੂੰ ਇਨਵਾਲਵ ਹੋਣਾ ਪੈਣਾ। ਡਰੱਗ ਜਿਹੜੇ ਹੈ ਨਾ ਉਹ ਇਕੱਲੇ ਬਠਿੰਡਾ ਦੀ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਸੀ ਕਰ ਸਕਦੇ, ਅੱਜ ਹਿੰਦੁਸਤਾਨ ਦੀ ਹਰ ਸਟੇਟ ਚਿੰਤਤ ਹੈ ਇਸ ਪਾਸੋਂ। ਜਿਹੜੇ ਡਰੱਗਸ ਫੈਲਾਉਣ ਵਾਲੇ ਲੋਕ ਨੇ, ਜਿਹੜੇ ਡਰੱਗ ਦਾ ਕਾਰੋਬਾਰ ਕਰਦੇ ਨੇ ਲੋਕ, ਜਿਹੜੀ ਹੁਣ ਬੰਬੇ ਉਸ ਤੋਂ ਸੀ ਪੋਰਟ ਦੇ ਉੱਤੋਂ 30,000 crore ਦੀ ਹੀਰਨ ਫੜੀ ਗਈ, ਉਹ ਤਾਂ ਪੰਜਾਬ 'ਚ ਨਹੀਂ ਸੀ। 20,000 crore ਦੀ ਫੀਮ ਫੜੀ ਗਈ, ਉਹ ਤਾਂ ਪੰਜਾਬ 'ਚ ਨਹੀਂ ਸੀ। ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਚਾਹੀਦਾ ਕਿ ਪਿੰਡਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਮੁਹੱਲਿਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਮੇਟੀਆਂ ਬਣਾਓ। ਯੂਥ ਨੂੰ ਚਾਹੀਦਾ ਉਹ ਸਮਝਣ ਕਿ ਸਾਡਾ ਭਵਿੱਖ ਖਰਾਬ ਹੋ ਰਿਹਾ। ਗੱਲ ਲੋਕ ਚੇਤਨਾ ਦੀ ਹੈ, ਪੰਜਾਬ ਦੀ ਸਰਕਾਰ ਇਸ 'ਤੇ ਬੜੀ ਗੰਭੀਰ ਹੈ ਔਰ ਸ਼ੁਰੂ ਤੋਂ ਹੀ ਇਸ ਪਾਸੇ ਵੱਲ ਲੱਗੀ ਹੋਈ ਹੈ। ਕਾਫੀ ਕਰਮ ਕੀਤਾ ਵੀ, ਜਬ ਸੇ ਆਮ ਆਦਮੀ ਪਾਰਟੀ ਕੀ ਸਰਕਾਰ ਆਈ ਹੈ, ਜਬ ਜੇ ਸਰਕਾਰ ਮੇਂ ਨਹੀਂ ਥੇ ਤੋ ਬਹੁਤ ਰੌਲਾ ਡਾਲਤੇ ਥੇ, ਬਹੁਤ ਸ਼ੋਰ ਮਚਾਤੇ ਥੇ, ਹਮ ਆਏਂਗੇ ਐਸੇ ਕਰ ਦੇਂਗੇ, ਐਸੇ ਕਰ ਦੇਂਗੇ, ਨਸ਼ਾ ਖਤਮ ਕਰ ਦੇਂਗੇ, ਘਰ ਘਰ ਸੇ ਨਸ਼ਾ ਨਿਕਾਲ ਦੇਂਗੇ। ਪਰ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਘਰ ਘਰ ਮੇਂ ਨਸ਼ਾ ਗਸੋ ਦਿਆ ਹੈ। ਸਰਕਾਰ ਬਦਲਤੀ ਹੈ, ਵੇਚਣੇ ਵਾਲੇ ਬਦਲਤੇ ਹੈ, ਨਸ਼ਾ ਨਹੀਂ ਕੰਮ ਹੋਤਾ।
8 महीने में कम से कम 50 से 60 नौजवान जो बच्चे हैं उनकी डेथ हो चुकी है ड्रग ओवरडोज से। वो बठिंडा के सिनेरियो के बारे में बताऊं तो यहाँ पे ऐसा सिनेरियो है कि हमें हर थर्ड डे ऐसी न्यूज़ सुनने को मिलती है कि कहीं पर कोई ऐसी लाश मिली है, किसी यंग बच्चे की लाश मिली है। और वहाँ पे हमारे माइंड में यही क्लिक होता है कि ये पक्का जो डेथ है वो ड्रग ओवरडोज के कारण हुई है। और होता भी ऐसा है, उनके हमें मतलब आसपास सिरिंजेस मिलती हैं, उनके कई बार उनके बाजू में सिरिंज होती है। फैमिलीज परेशान होती हैं, कई ऐसी फैमिलीज हैं जिन्होंने अपने लैंड सेल कर दी है बच्चों को बचाने के लिए, उन्होंने अपने घर बेच दिए। ये जो बिल्डिंग देख रहे हो ना आप, ये डिस्प्यूटेड बिल्डिंग है और एक प्राइवेट कंपनी की मतलब पास थी ये बिल्डिंग। तो जब वो डिस्प्यूट हो गया तो अब इसका काम, जो इसकी कंस्ट्रक्शन का काम है, वो भी बीच में रुक गया। और अब ये बिल्डिंग भी मतलब नशेड़ियों का अड्डा बन चुकी। वी वेंट टू द SSP ऑफ बठिंडा टू नो व्हाट ही हैज टू से अबाउट ऑल ऑफ दिस। ही सेड दैट दिस टॉपिक इज वेरी सेंसिटिव एंड ही कैन नॉट स्पीक ब्लाइंडली because each of his word impacts society. We also believe that each and every word by prominent people does impact society, and artists are no exception. बट जिहड़ा आर्टिस्ट हुंदा है उहनूं हर चीज़ करनी पैंदी है, वह हर चीज़ करदा ते अड्ड अड्ड चीज़ां अड्ड अड्ड फ्लेवरस है, अड्ड अड्ड कॉन्टेंट लोगों लई लिया के देना, वो एक आर्टिस्ट का फर्ज है। सिर्फ एंटरटेनमेंट परपज़ लई हाँ लिरिक्स यूज़ हुंदे ने, बट उहदा मतलब ये नहीं हैगा कि आर्टिस्ट किसी भी यह इनफ्लुएंस करता कि हाँ भाई आ तुसी करो। जे तुसी हरेक बंदा आपदे घर पैसे कमाउंदा होवे ना उहनूं ड्रग करन दी लोड़ पऊगी, ना उहनूं इदां दा कोई रोंग पाथ चूज़ करन दी लोड़ पऊगी। जे उहदे कोले आपदे खर्चे करने जोगे पैसे नहीं है, वो कुछ ना कुछ तो यार गलत करता है ये बंदा। In this viral video, you can see that a man is showing how drug sellers have hanged posters saying that drugs are available here. मैं खड़ा पिंड भाई बखतौर, साडे पिंड दे विच 18-18 सालां दे नौजवान, 16-16 सालां दे नौजवान, 16-17 साल दी उम्र किन्नी कु हुंदी आ, 16-16 सालां दे नौजवान आ जिहड़े ओ चिट्टे दी भेड़ चढ़ रहे ने। कई नौजवानों की इत्थे मौत हो चुकी आ। आह 2-3 दिनों के साडे जिले बठिंडे दे विच दशहरे वाले दिन 3 नौजवानों की मौत हो गई, 1 नौजवान की मौत जगा राम तीर्थ हो गई सिर्फ चिट्टे का करके। ये बोर्ड इस करके लाया गया इत्थे भी चिट्टा इधर मिलता है। इधर पिंड है एक, मैं नाम नहीं नाम भी लै दूंगा, उतों के भरावान नाल मेरी गल भी हुई आ। पिंड जोधपुर के लोग खुद अके पए आ इस गल तो कि असीं यार अके होए आ इस गल तो कि साडे पिंड का बुरा हाल होया पिया गा, क्योंकि जिहड़े वेचण वाले आ ना चिट्टा वो शरेआम बेचदे, उहनां नूं किसे दा कोई डर नहीं, उहनां नूं किसे दा कोई खौफ नहीं हैगा। प्रैशरस बहुत ने यूथ ते, यार तू कम नहीं करदा, पढ़ लिख के मुंडे कुड़ियां इन्ना कुछ पढ़ लिख के फिर भी उहनां कोल चज दी जॉब नहीं हैगी, तां ओबवियसली फिर उह बाहर भजदे ने, तां उहनां कोल लास्ट यही हुंदा। तुसीं इधर बाहर बना दो, देख लो सारे इत्थे क्यों नहीं रहणगे, बिल्कुल रहणगे। एज होती है मतलब एडोलिसेंट एज, उस एज में कुछ करने की वो होती है कि मैं उसको करके देखूँ एक बार, तो वो एक तमन्ना होती है ना उस एज में, एक थ्रिल, कुछ थ्रिल करने की इच्छा, तो वो उसको एक आइडल मानते हैं, कोई हीरो मानते हैं, किसी सिंगर को मानते हैं। दिस इज अनदर वायरल वीडियो व्हिच शोज अ वुमन इन अ कॉम्प्रोमाइज स्टेट आफ्टर द कंजम्पशन ऑफ ड्रग्स। नौजवान तो नशे की गलतान हैगी सी, हुण मटियारां दा आ हाल होया पिया, पर नौजवान कुड़ी आ हुणे स्मैक दा टीका लाया इन्हें, आ हालात। जे अगर अनमैरिड लड़की है उसके स्टिग्मा है, कल उसकी मैरिज करनी है, उसके पेरेंट्स को मालूम पड़ता है तो वो बड़ा इशू है। आपने थोड़े पहले सुनी होगी, हमारे पास आती हैं ऐसी लड़कियाँ, एक मैंने गायनी में एक लड़की थी, प्रेग्नेंट लड़की थी, तो मैरिड थी, उसके हस्बैंड उसको छोड़ दिया, मतलब क्यों छोड़ा कि एडिक्ट थी उसको बाद में मालूम पड़ा, ऐसे स्टिग्मास हैं। किसी ने सर लगा दिया था लड़के ने,
वो मुझे कहता कहता ये कर खाके देखिए खाके देख, ऐसे कर करके उसने मुझे लगा दिया। लड़कियां लड़के बहुत बुरा हाल, आप जनता नगर जाके देखो लाइनों पे, तुमको कम से कम 15-20 जने लाइनों पे ही देखेंगे। अब तो सर दोनों 50-50 मान लो, दोनों लड़के भी उतने हैं लड़कियां भी उतनी हैं। शादी तो सोचा ही नहीं सर, मेरा लीवर डैमेज हो गया था उस वजह से, मेरा मन ही खट्टा हो गया था। चार दीवारी इसके अंदर से 3-4 लाशें मिल चुकी हैं पिछले कुछ 2-3 महीने में, नशे करने के स्पॉट आउट था। तो जो खाता है उसके ऊपर भी निर्भर करता है, उसको जो जो जहाँ से आकर हॉस्पिटल में आता है फ्री दवाई सरकार देती है, गोली लग जाती है जीभ वाली, तो आदमी आता है जहाँ नशा बंद करके जीभ वाली गोली चालू कर देता है, वो फिर उससे नशे से भी ज़्यादा खतरनाक है। वो छूटती नहीं है, जो खाते हैं वो बताते हैं कि नशा तो छोड़ सकते हैं, जीभ वाली गोली छूटती नहीं है। तो ऐसा नहीं है कि सरकार भी नशा मुक्त नहीं कर सकती पंजाब को, जो खाता है उसके ऊपर भी डिपेंड करता है, उसका खुद का फैसला होना चाहिए कि हम नशा छोड़ना है। In all this darkness, there are people who bring light and hope with them. टोटल मैं 19 साल नशा किया है। मेरा नाम सुखवीर सिंह है जी, पिंड मेरा रामपुरा है, जिला बठिंडा, मैं पंजाब का रहने वाला गा। प्लस टू के पढ़ाई कारण के नाल नाल भी मेरी संगत यह जे उन्हां मुंडियां नाल हो गई भी जिहड़े एक नशे के अडिक्ट सीगे, जां जिन्हां ने एक बदमाशी के तौर पर लड़ाई झगड़े करने, मेरी जदों उन्हां नाल संगत हो गई तो हौली हौली मेरे ते भी वह चीज़ का असर हुंदा रहा। 2012 के जमा ही पंजाब दे विच एक पंजाब की जवानी नूं खत्म करन वाला एक चिट्टा आ गया। क्यों? पहला मैं शीशियां पीतियां, शीशियां तो बाद थोड़ा जिहा होया भी वड्डा नशा करके देखिए, फिर जो समैक का नशा उन्होंने हट गया, मैनू हुण हट गया, फिर उधरों चिट्टा तो पहले ही आ चुका सीगा, पर मैनू यह लग्या भी हुण इह मैनू नशा नहीं कर रहा, मैं चिट्टा पीना शुरू करता। समैक कोई यह जी एडा ज़्यादा भयानक नशा सीगा जी, भी जिवें अज मैं इस वेले नशा वो कर लिया तो सुबह नूं बंदा भुल जाता सीगा मैं की कीता की नहीं कीता, कोई एक्सीडेंट हो जाने कारण मुड़ के मेरी आह इतों बांह टुट गई एक्सीडेंट दे विच, इतों मेरी लत टुट गई, आ उत्थे आ मेरे सारे दंद सारे डेड कराए हुए, आ दोवें चीचियां टुट गई मेरिया। ये छड़ना कोई बाली वड्डी गल नहीं हैगी, दो तरह की तोड़ हुंदी है, एक शरीरक तोड़ हुंदी है एक हुंदी है मानसिक तोड़। शरीरक तोड़ तो आप दवाइया के नाल हटा सकते हैं, दवाइया बहुत वधिया पईयां ने आप दवाइया के नाल हटा सकते हैं, पर जिहड़ी मानसिक तोड़ है वह मानसिक तोड़ हटाउण वास्ते चंगीआं जां तां किताबां का सहारा लैणा पऊगा, आपां नूं किताबां पढ़नियां पैणगियां, कोई योध्यां दीआं सूरमिआं दीआं किताबां पढ़नियां पैणगियां, अपनी संगत बदलनी पऊगी, आपां नूं ग्राउंड वाले पासे जुड़ना पऊ, जरूरी नहीं भी तुसीं जिम दे विच ही जुड़ना, तुसीं चंगा स्पोर्ट्समैन के तौर पर अड्डो अड्डी पिंडां दे विच ग्राउंड हुंदे आ, ठीक है ना, ग्राउंड के नाल जुड़ना पऊगा तुहानूं। परिवार का जी मेरे माता जी का मेरी मम्मी का बहुत वड्डा इहदे विच रोल सीगा, उन्होंने 24 घंटे जिवें हुंदा बेचारियां दा, मामा दा हर दा ही हुंदा, मैं कल्ली मेरी माँ दा नहीं सी, हर एक माँ दा हुंदा, मेरे बच्चियां दा बहुत ज़्यादा वड्डा रोल रहा, मेरी मिसेज दा बहुत वड्डा रोल रहा। बाकी रहेगी समाज की गल, समाज देखो अज चंगे नूं भी चंगा नहीं कहिंदा तो माड़े नूं तां फिर चंगा कित्थों कहना, समाज तो दो आरी दे दंदे एक तरफा हुंदा है तो समाज दे दंदे दो तरफ हुंदे आ, तां मेरी मौत नशे ने भी मेरी मौत कर देनी है, तो जे आपां छड्ड के देखिए की पता जिंदगी अपनी परमात्मा ने अगे वध सकदे आ, पर उह मेरी एक कोशिश मेरी कामयाब हुई, मैं बॉडी बिल्डिंग लाइन वाले पासे आया तो मैं अज मिस्टर पंजाब बॉडी बिल्डिंग दे विच प्राइज जित चुका जी, तो दोबारे हुण फिर मिस्टर पंजाब मैं खेडण जा रहा। It's great to see you here. Thank you for watching our work. If you haven't subscribed yet, don't forget to click the bell icon and subscribe to Mojo Story and support independent, robust journalism.